क्या आपको मालूम है जब शेरनी अपने बच्चों को जन्म देती है तो वो किसी भी मेल लाइन को अपने बच्चों के पास नहीं आने देती, जब चाहे उनका बायोलॉजिकल फादर ही क्यों ना हो। लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि शेरनी ऐसा करती क्यों है। दरअसल शेरनियां अपने न्यूबॉर्न को लेकर काफी ज्यादा प्रोटेक्टिव होती हैं। इन्हें मालूम है कि मेल्स बहुत ज्यादा वॉयलेंट और अग्रेसिव होते हैं और अगर गुस्से में नाजुक बच्चे को थोड़ी सी भी चोट आ गई तो ये मर भी सकती है। इसलिए शेरनियां शेरों को अपने बच्चों के पास नहीं आने देती। हालांकि दादी खुल के बच्चों की देखभाल कर सकती है, लेकिन यहाँ एक गड़बड़ी है कि शेरनियों को शिकार करना भी होता है। इसलिए कुछ सप्ताह या महीनों बाद ये बायोलॉजिकल फादर को धीरे धीरे इनके पास आने देती है, जिसके बाद सारी टेंशन लाइन की। क्या आपको